नासिक की इस गुफा में आज भी सुनाई देती है सीता माता की रहस्यमय चीखें। कहते हैं इस जगह पर उन्होंने भगवान शिव से कुछ ऐसा मांगा था जिसे आज तक कोई नहीं जान पाया। जी हाँ दोस्तों, 14 साल के वनवास के दौरान इसी गुफा में हुआ था वो दिव्य रहस्य जिससे हिल गई थी रावण की लंका तक। तो दोस्तों, महाराष्ट्र के नासिक शहर में सेंट्रल बस स्टेशन से सिर्फ 2.5 किलोमीटर दूर स्थित है एक गुफा जिसको सीता गुफा कहते हैं, पंचवटी क्षेत्र में काला राम मंदिर के पास। जी हाँ दोस्तों, ये वही स्थान माना जाता है जहाँ माता सीता ने अपने वनवास के दौरान भगवान शिव की आराधना की थी। गुफा तक पहुंचने के लिए सिर्फ एक सकड़ी सीढ़ी है और अंदर विराजमान है राम, सीता और लक्ष्मण की दिव्य मूर्तियां। गुफा के भीतर आज भी वह प्राचीन शिवलिंग मौजूद है जिसकी हर रोज सैकड़ों श्रद्धालु पूजा करते हैं।